तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करेगा, फॉलो करेगा, ठीक है। माइक की कोई बिल्ली की भी आवाज़ निकाल लेता हूँ, ठीक है। तो आप सबको बीच में वीडियो आते रहेंगे बाजार का, सब दिखाएंगे, आप सब मेरे वीडियो में बने रहेगा। आज मैं जाऊँगा, आज संडे वाला दिन है तो मिलेनियम सेंटर जाऊँगा मैं वीडियो बनाने के लिए, तो आप सबको दिखाऊँगा वीडियो। तो अभी के लिए तय तक के लिए